Hello students, good morning all of you. Today is Friday. आज फ्राइडे है तो जीके होता है, ठीक है। तो जीके में कुछ पढ़ा देते हैं, साउंड्स ऑफ एनिमल्स, है ना। जीके लिखिएगा, है ना। करेंट अफेयर्स, रीडिंग बता रखिएगा। साउंड ऑफ एनिमल्स, है ना, जानवरों की आवाज, ठीक है। फर्स्ट में लिखिए एनिमल, यहाँ लिखिएगा साउंड्स। फर्स्ट में है लायन। लायन का जानते हैं क्या होता है? रोल, R-O-E-R, रोल। उसके बाद लिखिएगा सेकेंड में ELEPHANT, एलिफेंट। क्या होगा? ट्रूम्पेट, TRUMPET, ट्रूम्पेट। डॉग, हाथ में लिखेंगे डॉग। डॉग का क्या होगा? बार्क, भौंकना, है ना। कैट, सी में है, 4 में है कैट। कैट का क्या होता है? म्यू, MEW, म्यू, ठीक है। हाई पे होता है हॉर्स। हॉर्स का क्या होता है? नी, NEGIGH, GH साइलेंट होता है। नेम इज गिराना, ठीक है। उसके बाद लिखिएगा 6 में पानी, बी। इसका क्या होता है? बज। इसका क्या होगा? बज। उसके बाद 7 में है स्नैक। स्नैक क्या होता है? फिश, HISS, फिश। शिप, 8 में होता है शिप। शिप, शिप का क्या होता है? ब्लीट, BLEAT, ब्लीट। 9 में होता है गोट। गोट का क्या होगा? गोट, गोट का होगा ब्लीट, BLEAT, ब्लीट। 10 में है मंकी। आपके बुक में इतना नहीं है, बुक में 6 या 7 या 2 8 है ऐसे, ठीक है, लेकिन ज्यादा लिखा है। मंकी, चैटर, CHATTER, चैटर, ठीक है।
देखिए साउंड्स ऑफ एनिमल है करंट अफेयर में, साउंड्स ऑफ एनिमल, जानवरों की आवाज, ठीक है। फर्स्ट में एनिमल्स साउंड्स, जानवर और आवाज, लायन LION लायन, रॉर RAROAR रॉर, एलिफेंट ELEPHANT एलिफेंट, ट्रूम्पेट TRUMPET ट्रूम्पेट। उसके बाद डॉग DOG डॉग, बार्क BARK बार्क, CAT कैट, कैट का क्या होगा MEW म्यू, है ना। उसके बाद है हॉर्स HORSE हॉर्स, ने NEIGH ने। उसके बाद HONEY हनी BE हनी बी, बज BUZZ बज। उसके बाद स्नैक SNAKE स्नैक, स्नैक का हिस HISS हिस, SHEEP या SHEEP शिप, ब्लीट BLEAT ब्लीट। उसके बाद है गॉट GOAT गॉट, गॉट का क्या होता है ब्लीट BLEAT ब्लीट। उसके बाद है मंकी MONKEY मंकी, चैटर CHATTER चैटर। ठीक है, सुंदर राइटिंग में और सभी लिख लीजिएगा। आपके बुक में 8 या 9 ही जानवर है जिसका आवाज दिया गया है, मैं कुछ एक्स्ट्रा लिखा देता हूँ अपने मन से, ठीक है। ये भी जानना जरूरी है, ठीक है, इतना नोट कर लीजिएगा। चलिए इरेज कर देते हैं, आगे लिखिए। इसे बहुत आप लोग जानते होंगे, बहुत नया होगा, है कि नहीं। तो सभी को याद कर लेना है, सुंदर राइटिंग में नोटबुक में लिखना है। जब क्लास खोलेगा तो क्या करेंगे, चेक करेंगे, ठीक है। काव, काव क्या क्या होता है, मुंह, हिंदी में बोलते हैं रंभाना, गाय क्या करती है, रंभाती है। 12 में रैट RAT रैट, इसका क्या होता है, स्क्यूट SQUEAK स्क्यूट। 13 में BIRD बर्ड, बर्ड का क्या होगा, सिर्फ यानी चहचहाती है CHIRP चिप। उसके बाद 14 में वुल्फ WOLF वुल्फ, वुल्फ का क्या होता है, क्राई CRY या हॉल WHOL हाउल। उसके बाद 15 में रैबिट, रैबिट RABBIT रैबिट, रैबिट का क्या हो जाएगा, SQUEAK स्क्वीक। उसके बाद 16 में है डंकी DONKEY डंकी। डंकी का क्या होता है, ब्रे BRAY ब्रे। 17 टाइगर TIGER टाइगर, टाइगर का क्या होता है, रोर ROAR रोर। 18 में होता है
फ्रॉग, F-R-O-G, फ्रॉग। फ्रॉग का क्या होता है? फ्रॉग, C-R-O-A-K, फ्रॉग। 19 होता है पीकॉक, P-E-A-C-O-C-K, पीकॉक। पीकॉक का क्या होता है? म्यू, M-E-O-W, उसका 20 C-R-O-W, क्रो। काउ, C-A-W, काउ। ठीक है, चलिए आगे देखिए। यहाँ पे साउंड ऑफ एनिमल्स, जानवरों की आवाज, एनिमल साउंड्स। देखिए काउ, C-O-W, काउ। काउ मींस क्या? गाय। M-O, मूव, यानी रंभाना। R-A-T, रैट। स्क्वीक, S-Q-U-E-K, स्क्वीक, है ना। बर्ड, B-I-R-D, बर्ड। चिप, C-H-I-R-P, चिप। W-O-L-F, वुल्फ, यानी C-R-A-Y, क्राई या हॉल, H-O-W-L, हॉल। रैबिट, R-A-B-I-T, रैबिट। स्क्वीक, S-Q-U-E-A-K, स्क्वीक। डंकी, D-O-N-K-E-Y, डंकी, B-R-A-Y, ब्रे। उसके बाद टाइगर, T-I-G-E-R, टाइगर। रोड, R-O-A-R, रोड। उसके बाद है 18 में फ्रॉग, F-R-O-G, फ्रॉग। क्रॉक, C-R-O-A-K, क्रॉक। 19 पीकॉक, P-E-A-C-O-C-K, पीकॉक, M-E-O-W, म्यू। क्रो, C-R-O-W, क्रो। उसके बाद काउ, C-A-W, काउ। लिखिए, शुद्ध राइटिंग में लिखिए। चलिए हो गया। एक बार फिर काउ, मूव, M-O, मूव। उसके बाद रैट, R-A-T, रैट। स्क्विक, S-Q-U-E-A-K, स्क्विक। B-I-R-D, बर्ड। चिप, C-H-I-R-P, चिप। वुल्फ, W-O-L-F, वुल्फ। क्राई, C-R-A-Y, क्राई या हॉल, H-O-W-L। रैबिट, R-A-B-I-T, रैबिट। S-Q-U-E-A-K, स्क्विक। डंकी, D-O-N-K-E-Y, डंकी। ब्रे, B-R-A-Y, ब्रे। टाइगर, T-I-G-E-R, टाइगर। रोड, R-O-A-R, रोड। F-R-O-G, फ्रॉग। C-R-O-A-K, क्रोक। P-E-A-C-O-C-K, पीकॉक। M-E-O-W, म्यू। C-R-O-W, क्रो। काउ, C-A-W, काउ। चलिए ठीक है, हो गया। सभी आदमी नोटबुक में नोट कर लीजिएगा। क्लास जब ओपन होगा, है ना, ऑफलाइन चलेगा, तो क्या करेंगे, सब नोटबुक में चेक करेंगे। चलिए, थैंक्स ऑल ऑफ यू, बाय।